अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। सुबह पंजाब के ज़्यादातर इलाकों में आने वाले 24 घंटों के दौरान शुरू होने वाली मानसून 2022 की मूसलाधार बारिशों से मुंतकिल ताज़ा तरीन रिपोर्ट के साथ हाजिर हूँ। मौसम की हर अपडेट से बाखबरें निकले बरा मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक लाजिम करें। ताज़ा तरीन मौसमी सूरत हाल के मुताबिक लाहौर, नारवाल, सियालकोट समेत शुमाल मशरक़ी और बालाई पंजाब में बादल मौजूद, तेज़ हवाएं चलने का सिलसिला जारी और कहीं कहीं बारिश का आगाज़ हो चुका है। आज दिन के दौरान शाम रात तक शदीद बारिशों के ये सिलसिले लाहौर, नारोवाल, सियालकोट, मरी, इस्लामाबाद, चकवाल, मंडी, बाउद्दीन, हाफिजाबाद, गुजरांवाला, गुजरात, सवात, छतरपुर, फैसलाबाद, सरगोदा, चनियोट समेत पंजाब के मुख्तलिफ शहरों तक फैल जाएंगे। जबकि जुम्मा 17 जून तक जनूबी पंजाब के बहुत सारे इलाकों में भी शदीद गरज चमक के साथ तूफ़ानी बारिशों का लपेट में आ जाएंगे। पंजाब के ज़्यादातर इलाकों में शुरू होने वाली मानसून बारिशों के सिलसिले वक्फे वक्फे के साथ 24 जून तक जारी रहेंगे। इस दौरान लाहौर, गुजरांवाला, रावलपिंडी, इस्लामाबाद, सरगोदा, फैसलाबाद, साहिवाल, मुल्तान, देरा गाजी खान, बावलपुर और पंजाब के 95% अलाई वस्ती और जनूबी पंजाब के तमाम इलाकों में तमाम तहसीलों में इंशाअल्लाह मूसलाधार बारिशें होंगी। मुख्तलिफ इलाकों में 100 से 200 मिलीमीटर बारिश के बाद सैलाबी सूरत हाल का खतरा